परिंदे की अल्लाह से शिकायत। एक परिंदे ने अल्लाह से शिकायत की, मेरे अल्लाह, बड़ी मुश्किल से घर बनाया था, तूने तूफान भेज दिया और मेरा घर खराब हो गया। आवाज कुदरत आई, तुझे आंख लग गई थी और तेरे घर में सांप आया था तुझे खाने के लिए। इस वजह से तूफान भेजा ताकि तुम जाग जाओ और उड़ जाओ और तुम्हारी जान महफूज रहे। इंसान की जिंदगी में ना जाने कितनी मुसीबत आती हैं, जिसकी वजह से इंसान अल्लाह से शिकवा करता है। इंसानों को नहीं पता होता कि हर मुसीबत में अल्लाह की कौन सी